आज मारेंगे इसको। ये कुछ टीममेट है सर ना, ऐसे लग रहा है वो बच्चा बोले ऑल पे माइक मत करिए, बोले राखी बोले नहीं हेलो, पाखी बोले। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ये सब ये तो जाएगा। ये पूना ओए और लोग ला रही हैं। भाई नहीं ऑल पर क्या कराना है, माइक ऑफ है यार। वेलकम टू खिलाया माय करेंगे ला भाई। यूट्यूब रही भाई। चैनल। हेलो हरी डिले है यार प्लीज लाइक साउंड क्या थोड़ा, नंबर भाई के नहीं बात डिले मत है बैठ स्ट्रीम भाई। में, डिले है स्ट्रीम में। हेलो क्या गाइस। नंबर बैठ रहा बात करूंगा। वो यार अच्छा बाथरूम निकल जा हुआ। ब्रो प्लीज Head toward this रिमूव point. फ्रॉम। और म्यूट मारे मार दे ओ भाई। भाई ये सारा साउंड माँ कसम से। ले ले मेन बिल्डिंग, ले ले मेन बिल्डिंग, ले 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 आगे ले ले। हाँ मैंने ले ऊपर ले। उतरियो। नाइस। कहाँ डाला? अरे सुनिए तो करना। मुझे भाई छत्ता पर क्या तो फोन मुझे बस। वारा भाई मेरे कौन सा रहा है हमको फाइनली गंदी दौड़ दौड़। वहां तो तेरे करना नहीं डाल दे। उतरा ले उतरा ले। बंदा ये हो। फिनिश है। Form up on me. मेरे गन नहीं हो रहे। बड़े Form बड़े up on me. सारा अरे बड़ी मार करने तू रंडी की बच्ची। Awesome. Awesome. ये मिली ना गन। बंदा सामने का और है। Thank you. अबे गलत कर रहा है। भाई क्या कर रहा है? अरे ओ भाई भाई 4 नंबर यार साइड में अंदर घुस। Watch out. देख तेरा अटैक करो इधर मतलब ये को उसके टाउन से दोनों। Thank you. तू चुप रहना थोड़ी देर। अरे मार पकड़ो भाई। अरे उतरा ले कुछ कर रखा है भाई। रोटी रोटी पर कर दूंगा ऊपर का। और खोड़ो में नीचे रोड पे दे रहा हूं यार ना, नीचे वाले रास्ते के ऊपर। अबे रे देखना दिनो मैं नो देखना नीचे ले रश निकल। 4 नंबर का पिन। अरे मां Thank का you. सोचे भाई ऊपर के बीमारी है गेट की टाउन चा। अरे वो पहाड़ियों पर भी बंदा ध्यान रखे यार। मेरे पे आओ मेरे पे आओ एक मेरे पे आओ मेरे पे आओ। तो कुछ नहीं है। मार दिया। Awesome. डैमेज डैमेज है इधर डैमेज है वाला बंदा कूद के मार दो। बढ़िया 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 बढ़िया। एक और मार रहा है ऊपर से ठाकर ऊपर से मार रहा है अंदर अंदर हो। Watch out. मार देगा इसको। कहाँ से मार रहा है? भाई नीचे आइए मैं डब्बे पे। ये है Watch out. Watch out. नीचे भाग गया लगी। कितना जाना और रोटियां
देखा है मतलब बढ़िया प्ले भाई। इस पर चलो वापिस और क्या जाना अब ए बंदे बड़ा Okay. बड़ी दीवार ने मारियो मार देते। हाँ जी उन पे हैं। 3 मिनट है आया भाई। इसके अब क्या निकल सकते हैं, 3 क्या मिनट करिए है। प्लेन पाथ में आया भाई देख ओ प्लेयर चली। तुम्हारा बंदे और पहाड़िया पर मुंह से लग दुख दिया करे हैं फ्लेयर के ऊपर उतर जाएगा भाई। और सचिन आर को थी प्लेयर चलना दो प्लेयर ही भाई प्लेयर्स रिवन ना अच्छा चलो भाई जाओ। बढ़िया बढ़िया इन्हें मार रहा है आइए बस आज 2 मिनट खड़ा भाई ऊपर पे है तो नहीं। नाइस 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 होल्ड कर वहां पे होल्ड कर। और इतना ज्यादा भी जरूरत नहीं तो मार Awesome. साले Awesome. एक नंबर भाई। ऊपर है बंदे बाकी सारे बाकी गाड़ी मार दी नाक के लड़ो भी तो है। बड़े बुरे मारे चले मिले बंदा चलो उस पे चलो बंदा की कोटा कंफर्म नहीं है। बंदा है बंदा है। हाँ देख रहे थे जरा कहाँ है अगली साइड है कहीं तो Defend the mark. Defend the mark. यहाँ पे हुक पड़ा है। किसी साइड जाना I जा got रहा हूँ। supplies. यहाँ पे I got हुक पड़ा है। supplies. Marked an enemy's death Marked rate. an enemy's death rate. रोटी मेरा मैं देखो एक एक बॉट मेरा ऊपर बंदा है पहाड़ी पे। एक बॉट आओ मार लो नाक का लोड़ा है। और भाई अंदर चलो अंदर रहो बाहर मत निकलो भी आया कुछ है पहाड़िया ऊपर आ रहा है पर कहीं मार रहा है। ओए खत्म मत हुई है कैसे मार तो पहाड़ी पर मैं देता हूँ। 1 मिनट ऊपर है कल लेने गए भाई ये ऊपर वाला Watch ले out. ले साइड है Watch out. और है मुझे भाई मेरे को शायद उनकी दोस्ती भी ये 4 नंबर में मार रहा है ना ठीक है इसको मुझे हेलो हेलो 4 नंबर हेलो कुछ बोल भाई। हाँ भाई बोल रहा हूँ। अरे माजो बीबी माजो रहा है नहीं भाई नहीं, बात सही है। मैं थोड़ा रूम में बैठा हूँ मेरे इसलिए आँख दिक्कत है। ने बंद सच में लग रहा है वो पता है बड़ी आवाज आ रही है हैं बहन वो बंद सच में लग रहा है 4 नंबर मेरे तो भाई स्नाइपर मिलता तो कुछ यार ऊपर नॉक। Watch भाई out. तेरे नॉकेट की सैंडी साई भाई पर ये मुझे यार मेरे को मैं चल जाना था ऊपर से ये मुंह नहीं है यार आई रस में लूंगी यहाँ से Watch out. Watch out. अरे गुरु एक नॉक है। एक नॉक है और उसको रिवाइव देगा लेटर। भाई तो ये फाइट भी ही रिवाइव ले करने रहा दे है रहा है रिवाइव करने दे रहा है अपना वो रिवाइव करने जाना ऊपर। दुबीजी गांड मरावे अहो Excellent work. अपन मंगवा रहा हूं उससे ओए मिल जाऊंगा हैं पैसे नहीं था Thank you. Thank you. को पे होएगी क्या सर पर उसको नहीं है उसे तो चाहिए भाई No. मेरे ओ देखा No. मैंने रे ओ देख नीचे ना 3x पे ना निचले तिरछी मैंने छिपाई रखे देखा 3x Enemies ahead. Enemies ahead. बॉस तो यार टीममेट है शायद सेनू बढ़िया रहा वो बंदे बैठे मोटा एम ले यहां भाई मोटे का मोटे रोटी मोटे पैर का रोए मजा ही आ गया ना मुंडी फोड़ दी मैंने पूरी ओ मन जोरा वहां चो नहीं करने रहे चला मैं ऊपर हो गया तेरा ए ले 4x में लिया फोरक्स दे हां ले चल आजा चल तू चलते पहाड़ी में चल किया हमारा राड़ा चल Awesome. भागा Awesome. ओ गड्डी आई पीछे ना पीछे मीन चल
चली गिरा मैं नहीं चलेगी ये वो है आजा वो क्या उसको क्या बूस्टर मेरे पास एक नहीं हाँ एक मेरे ही है पास वो आके मारो ले ले इधर मेरे से ले ले बड़े वाली ड्रिंक है मेरे पास आजा हाँ बोट मारे हैं 2 दिया कर ले एक बंदे पीक इन देयर दे Enemies आई ahead. जगह Enemies ahead. ले नॉक बढ़िया अबे चल बैठ। मार बस नहीं मार ओ हरा नीचे उतरी रे बंदे तो इधर है मैं अक्कल बैठा ओए रोटी किधर मेरे हाँ पास आ तेरे साथ ही हूँ ले बहुत प्यारा बंदा आ रहा है ऊपर से एक बोट है वो किधर दे Watch out. Watch out. मेरे नहीं मेरे एंगल से 4 नंबर ते सामने एक बंदा नॉक वो खड़ा ओए है Marked a location. Marked a location. अबे मारो उसको बंदा- ले खत्म करो उसको एक एचपी का एक एचआर में घुस जा 4 नंबर अब तो मार दे एक ही एचपी का है वो फायर दिया उसको वो एक्सीडेंट था मेरे पास ना एक गोली आता है ढेर मार वाह तेरे नेट भाई वाह तेरे नेट वाह दूर ले गिरा मेरा वाला किल देते हैं भाई दिनाली चला दे मुंह बंदा जानू नहीं चलाना देते बार Enemies ahead. Enemies ahead. बंदे और और अभी मेरा वाला किल नहीं आया बन्नी मां का लोड़ा ए बैठ देख के सामने है Marked a location. Marked a location. स्मोक डाल दे पड़ेगी ओ इधर है अब नीचे Watch रहो out. Watch out. Watch out. गया मैं तो मेरा एंगल चली ना वो वाला रोटी तू भी गया अरे नीचे ही गिरी है ओ तू मत आ ओ ये थी Watch out. Watch out. ये थी मुझे पकड़ा ठाकरो आई लग रहा हूँ नहीं। मेरे ने कुछ में बचिया स्मोक डाल के कर रही है ऊपर एंगल होता है उसकी मां की चूत मैं मेरे पास रिकॉल है टेंशन है मेरी अरे मेरे वाले ना स्मोक था ना कुछ था सही था दिक्कत थी स्मोक छड़ वो डरिंदा नहीं है Thank you. Thank you. मानना कि वो नूबड़ा है पर इतना भी नहीं हो ऊपर ही है ना बंदा मां तो पता नहीं बंदा- कुछ अपने आ रहे हो अरे क्राफ्टिंग मर भी अब बेड़ी जगह देती पूजने सदिया लगनी है जो पूजने भी देती अबे जो 4 नंबर देखते रहियो कहीं तेरे को ना उड़ा दे हो अरे वो जी में लिया मैं तो आ रहा 4 नंबर है कुछ नहीं है ऊपर सौ ऊपर गे ही है Okay. Okay. मार दे 4 नंबर देख के बढ़िया बढ़िया ओए रुको फिनिश मत करियो कहने फिनिश मत करियो 4 नंबर रुक जा रिवाइव भी मत होने दिया करो बंदा होगा शरत की इसने गल बात करनी थोड़ी सी मेरे को ओए नीचे है एक बंदा ओए मैं नॉक ना हो जाऊं तो डेयर भी ओए कितनी ऊपर कितनी था ऊपर ही भाई जान ए चिंटू तो भी आई थोड़े बीच उतरा वही रिवाइव रहा है वाह भाई शाबाश तू बंदा ग्रेट है भाई तू तो ये मोटा बंदा pro है। खतरनाक है भाई डेडली Thank you. बंदा पहली ट्रेन है सारे थैंक यू भाई एक सपोर्ट करोगे क्या? हेलो भाई चल ऊपर चला है आओ डब्बा तो खोल लेनी है डब्बा खोल ले Enemies ahead. Enemies ahead. बंदे था नंबर 3 तेरे पीछे बंदे हैं आराम से। क्या थी नंबर 3 तेरे पीछे बंदा है अरे माइक नंबर 3 मैं हूँ बंदा मार दियो मार खोल 4 नंबर मार Watch करियो out. Watch out. है इधर क्या मुझे नहीं पता Form up on me. Form up on me. इस पर या आ रहा हाँ है इस पर यार यार मैं उठ गया इसके बाद थे है संडी साई यही है वाला वो आ रहे हो तो नहीं, नहीं नहीं, आएगा नहीं। रहे थी शर्म नहीं मारी और है क्या Wait. बंदा पूरा क्लैरिफाई करेगा भाई एक काम करोगे और क्या? इतनी बारी क्रेटा बनी रही थी मुंह की दी अंदर जी होनी बोलना चाहिए भाई। भी
Enemies मेरे ahead. YouTube चैनल Enemies को ahead. सब्सक्राइब कर देना भाई। प्लेयर ही थी। आओ ये है ज़्यादा हंटर एक्सपर्टी है। ओके भाई कर देंगे यार। सेम नेम BGMI लिख देना साथ में। थैंक यू भाई। क्या रहा बोलता यूट्यूब चैनल है Marked a vehicle. हाँ ये इसी नाम से है। तो डब्बा खोलो यार। 10 दिन आए मारा मेरे को जी है बल्कि ओए यहाँ बंदा है अरे भाई ये अरे कितना कैंपर था ये देख मेरे पास ही मेरे ऊपर ही है और मैं पहुंच नहीं हूँ। और ये अचानक ही आ गया घर के ऊपर से फायर का देने अचानक भाई रोटी अचानक कितने यार उसी पे वो मेरे वाले आते टिकरेटा पर है नुबड़ा रेटा बनी है भाई। टूट डाला गिरा ना अब मुझे को पता क्या थी ऐसे लास्ट तो तेज की देख किया था 4 नंबर का मुंह से भाई। और दिखा अंदर ही है अच्छी अंदर है भाई अंदर। रुक जा नेट डाल रहा हूं भाई 4 नंबर। ले भाई गल पकड़ो बात कर इसको ओए गाड़ी दे ओए रुक जा सॉरी। चार रोटी ओए यार बड़ा मारे नोबड़ा बंदा था भाई भी नीचे करिया सॉरी भाई। वारा बे 7 किल तेरे 9 किल तेरे 7 तेसरे तो मेरे चलते हुए एक आता मेरा भी हुंदा किल और बंदे आए थे उधर। इतने और बंदे Marked थे a ना। location. वो नहीं हाँ थे फायर आया था पहले। गाड़ी लेके आ रहा कोई दोनों निकलते हैं आएगी थी गड्डी ऊपर से लगी है। भाई पूरा छुपा हुआ था ये बंदा जैसे मैं आया वैसे सरप्राइज अटैक एकदम से भाई ना ऊपर कितनी ऊपर वार तो मार्क देते बाबू। अरे मैं चले गया बाबू। वो भी देख लेना मार कहां से दो। और रस्ते नहीं वो गड्डी बंदे मारे चिंटू मारे। वो बंदे ओए सेंटर बंदे हैं। बंदे यार कितने बंदे हैं बता दे वापिस मार दे सब ऐसा नहीं भाई दिससे नहीं करता कोई। एक बंदा शॉप पे गया है। Watch out! Watch out! हां और डस के गई वही वाली यूएच नहीं मिलता वैसे मैं देख वो बंदे है ओए चल तो बंदे हैं कितनी दिखा नहीं मेरे को फायर आई एमपी का। हां चल तो बंदे आ जाओ। वो रन रोजा फाइट हो रही है उनकी। ओ योमी ड्रॉप थे वहां पे ड्रॉप प्लेयर पे दी Marked an airdrop. कौन मारता वो इतने देर अंदर Wait. बंदे दसते ना कहते Wait. रुकिए बाबू रुकिए वो ड्रम ही के अंदर ही जाएगा वो बंदा सुनो ड्रम में ना उसके अंदर ही जाएगा वो नेट सटी वहां पर बस एक क्या नेट मार जब इसका है कहां पे मार दे टायर फेंक रहा हूं। ओए अरे पता नहीं कुछ तो पे गिरी पर नीचे बंदे थे चल गया हूं बंदे सिर्फ 1000 नंबर हूं नहीं आ रहा नहीं है आ रही है मुझे 2 एंगल से पीछे से निकल रहा है भाई वो मेरे हिसाब से तो। चल 4 नंबर भी है थी पीछे निकल गया था नीचे चले गया हूं अंदर पुबजे में। Wait. ना भाई मैं नहीं जा रहा अंदर ऊपर से दूसरे वाले जा रहा हूं। जो ना निकला तो मैं बड़ा से टायर रिपोर्ट पे मत गाड़ी ले आ गाड़ी बस गाड़ी नहीं है कहां से लाऊं। ये बड़ी बंदी Marked a location.
पबजी है वो आ रहा बग रही मुंह में जो भी जी है बंदे मरी अंदर ये से से। हुए क्या नाम था तेरा रेंचली देख के आओ देख के आओ देख के आओ। अब पाक की देख रहे हैं मतलब पाक की देखी ना पाखी मर गई लेकिन नहीं मर रही काफी गांड मरवा रही है। मैं घूम रहा ही छोटा नहीं हो यो गया। मटिया ना अरे यो मटिया भाई आईडी वीडी खरीदा या फिर अपने दोस्त है आईडी अंदर खेल लाई ना नाम रख रहा हूं फिर अपना अपना सब कुछ आपने तो होती ना कंपनी जमता होता है पैसा जिस मोटा घूमना बड़ा ना वो कहीं से भी आ सकती है भाई। अबे साउंड तो नहीं रिंग भाई सके क्यों बारी नहीं है यार जिंदा है वो। नहीं मरी गई किल हिट आने थी देख रहा Head toward this point. Head toward this point. भाई और मट्टी खेल ने भी क्या होती है है। एक्सपेक्ट करा तू भाई मट्टी है उन्होंने बड़ी जाई ना क्या है मारने थी ना ओए एक दो बांध अच्छा यास नहीं है ये भी है है अभी यास ना जा क्या हुआ? Stay कल ली alert. बचे थे कितने बच रहे हो टॉप ले रहा मैं ऊपर तो ऊपर वाले। अबे यास ना आने वाले रूट पकड़ ले भाई ब्रिज पकड़ ले मैं Watch बोले out. करा पहले पकड़ ले Watch ब्रिज out. मुंह पूरी Awesome. स्क्वाड उड़ाई दे साले Awesome. Watch एक out. राती में छाड़ा देखा Watch पूरी out. स्क्वाड उड़ाई दे पूरी लेटियां नहीं है भाई कोई नहीं है कुछ नहीं है। और सोना सही कुत्ते जड़े मार अगला मैच लग रहा हां तेरा अगला मैच लग रहा ठक्कर भाई पैर नॉर्मल भी चले जाओ तो आपने बस याद Surrender हो रहा सुना किसी चीज का घंटा हुआ मेरा। धुआं लुटेरे बड़ बारी है 4 नंबर मेरी M24 की थी ओए ऊपर गड्डी लगी रही 4 नंबर से Surrender ऊपर को। बंदे ऊपर ऊपर Awesome. एक और Awesome. उतर रहा है की दोनों उड़ाई तेरे ऊपर है बंदा मर गया वो भी कितने था। Good luck, mates. Good luck, mates. ये बंदा कहाँ है कहाँ से भाई? अच्छा तो वो एरोप्लेन ये जो है देखा ऊपर देखा कितने? और ये से साउंड तो मोटा है सरप्राइज हुई रहा मोटा ही भी तीन पॉइंट 73 गड्डी से बंदे अब इतना प्रो की यार 4 रन की डीएसरी मेरी भी 2 रिंग कर दी थी वो इन्हें स्टार्टिंग आते मेंटेन करिए रख रही है अपनी भाई पिछले सीजन भाई मैं 3 की गेड़ी से गया हूँ 5 की गेड़ी तक। बैठ भाई यार भाई 4.95 की थी भाई ठीक है भाई। Head toward this point. चलो भाई रुक जाओ जोन देख लेते हैं कहाँ कट रहा है। कैंपर है उड़ाई देने तू सही इतने देर मुंह है लेट रहा कोई ते कदा यही है दोनों आगे गाड़ी आई। एक आगे गड्डी साला बरा बॉडी मार उड़ाई तरह से Awesome. वो अरे 1 मिनट लेट था बस नेड 1 मिनट लेट था बस नेड 4 नंबर तक खतरनाक खेल रहा था फुल रुको ये खतरनाक खेलने की क्या गल ली भाई बंदे फटी गई थी 2 बंदे थे सामने भाई बढ़िया खेल रहा 4 नंबर अब तो मिस से बढ़िया खेल रहा अब बेटा दे नहीं आज तक तो दूर खेला कराना बढ़िया था वो तो सामने वाली भी फिर दिनों बड़ो तेरे 9 के लिए फिर 10 किल ले अब बता 9 किल थे 7 किल थे तीन बंदे कुटिएगा तो पे वहाँ पे बंदा है Enemies ahead. Enemies ahead. बंदा Watch out. Watch out. Watch out. कोई नहीं आना यास ना ते होई गई जोन कंप्लीट है वो गड्डी गड्डी तो लगी रही दो हाँ लगी रही गड्डी लगी एक
तेरे बनाने लगी दी है नहीं अस्ते एक स्पॉट होए करेंगे बंदे होने अरे मैं 100% गड्डी बंदे कोई शायद पता नहीं भाई पाक के तो मरी गई तीन नारी गड्डी तन लाइरी घुमाना क्या पता हां अबे जना घर पकड़ दे से घर क्यों ना नहीं है गल बोलू ना फ्री फायर मुकाबले में ना बीजीएमआई इंद्र मट के ज्यादा प्रो ही हुए हद से ज्यादा हां बंदे है वहां जो ना वाला तुम मछरो मट्टा बजा ओ टावर ऊपर चढ़ चाचा ये चाचा टावर ऊपर चढ़ और क्रूजा मारे कराया था ये हमारे कराया बच्चे वे करेंगे तुम्हारा जो है 2-3 सामने होंगे वो गए पर खबर करे कि ज्वेलरी फोन थी मुझे देख रहा हूं पड़ी कहां है। पड़ रही है देखो जोन ना पुराना देना तीनों भाई ले लेना पत्थर बे पे मार्क दे दे Watch out! Watch out! आजा गाड़ी में आजा जल्दी आजा 4 नंबर चटना पड़ा दे है क्या लग रहा Marked a location. Marked a location. पीछ खजोन अंदर चलो चलो जाओ Head toward this point. Head toward this point. ओ आगे तेरी डीपी वो पूरी डीपी आगे तेरी ने बंदे पूरी Awesome. Awesome. ए यार तीन पता महंगी गाड़ी है वो देखो मेरी गड्डी को मेरी राइट है गड्डी को मेरी वो गड्डी आई महंगी अबे आई महंगी गड्डी आई 170 200 ओ भाई क्या है वो क्या है भाई ना करना सोचता करता भाई उन्होंने सोचता पापा है है कि लूट दो तुम्हारे चलो लूट दो ले पहला वो बेचारे We are number one. We are number one. तो कहा भाई लेकिन और गड्डी सील पैक करती रही ओए ये क्या सीन है वो फास्ट वो नहीं लग